दोस्तों यहाँ पर एक मजेदार गेम चल रहा होता है। इस गेम में दीवार पर बहुत सारे घर बना होता है और सबसे ऊपर आईफोन रखा होता है। आपको नीचे बैठना है टी शर्ट पहनकर और नीचे बैठकर आपको ऊपर तक लॉन्ग जंप करना है और आपका सर जिस भी घर तक जाएगा उस घर का सारा सामान आपका हो जाएगा। पहले ये गेम ये लड़की खेलती है और यह चॉकलेट जीत लेती है। फिर यह बूढ़ी औरत इस गेम को खेलती है और यह भी चिप्स को जीत लेती है। फिर ये लड़का इस गेम को खेलता है और यह भी सामान जीत लेता है। फिर यह छोटा बच्चा इस गेम को खेलता है और कोल्ड ड्रिंक जीत पाता है। लास्ट में ये लड़का इस गेम को खेलता है और आईफोन जीत कर चला जाता है।